वॉयलेट पाइड का पेड़ है और अगले कर रखते हैं। और ये ग्रीन ऑफलाइन का पेड़ है, ये भी पहले आज कर देगा। और ये मेरा ब्लू पाइड का पेड़ है, ब्लू ऑफलाइन ब्लू पाइड का पेड़ है ये। और ये मेरा इसने भी अगले कर दी है, ये मेरा सेबल का पेड़ है, वॉयलेट और ब्लू पाइड। ये लुटिनो का है, इसके बच्चे में भी हैंड फीड पे ले गया हूँ नीचे। और ये एल्बिनो रेड आइज और सेबल, ये भी जल्दी ब्रीड पे आने वाले हैं। और इस पेड़ में एग दे दिए हैं, ये आपका इसने भी एग दे दिए हैं मैं। और ग्रीन ऑफलाइन और क्रिमिनो बच्चे निकला है इनके भी। और ये मेरी ब्लू पाइड मेल है और इसकी फीमेल ने भी अंडे दे रखे हैं। ये फीमेल आई है बाहर। और ये मेरा ये पेड़ है वॉयलेट मास्क, इसके बच्चे निकले हैं, वॉयलेट मास्क और वाइल्ड मास्क। और ये मेरा पार ब्लू मेल है और इसकी फीमेल ने अंडे दे रखे हैं ग्रीन ऑफलाइन में। ये मेरे कॉकटेल ने इस पेड़ ने अंडे दे रखे हैं, इस पेड़ की भी ब्रीड आने बाकी है। मेरा लुटिनो और लेमन, इसने भी अंडे दे रखे हैं, लेमन फीमेल है, लुटिनो मेल है, अंडे दे रखे हैं। और एक ही मेरा मेल है और एल्बिनो फीमेल है, इसने भी एग लेकर रखे हैं। ये इसने भी एग लेकर रखे हैं, फॉन पाइड मेल फॉन पाइड फीमेल। ये एल्बिनो का पेड़ है, इसने भी एग लेकर रखे हैं। पे आएगा दोबारा। ये मेरे पर्ल फीमेल और ग्रे मेल, इससे सारे बच्चे पर्ल आते हैं। इसके नीचे एक पैचलेस का बच्चा है। ये पर्ल फीमेल और मेल, इसके नीचे बंडे है। फीमेल अंदर है, मेल बाहर है। और ये मेरा एक पेड़ है, इसके भी बच्चे निकल आए हैं। एक मेरी फीमेल है, इसने अंडे दे दिए।